तो दोस्तों, आज जब मैं अपने बाइक को लेकर जा रहा था तभी मैं देखा कि एक जगह एक कबाड़ी कार पड़ी थी। तो मैं उसके पास जाता हूँ और देखा कि यह कार तो एकदम ही खटारा है। तो मैं एक ट्रक मंगवा लेता हूँ और कार को ट्रक में लोड करके हम जाते हैं मैकेनिक के पास। और मैकेनिक तो कहता है कि अरे भाई, ये कार तो मुझसे नहीं बनेगी। तो वह कहता है कि पास वाले शहर में एक अमन मैकेनिक रहता है, आप वहाँ जाओ, वह कार को बना देगा। तो मैं अमन भाई के गैराज पर आता हूँ और कहता हूँ कि अरे भाई, ये कार को एकदम खतरनाक से खतरनाक बना दो। तो अमन भाई कहता है कि 5 घंटे बाद आना। फिर हम 5 घंटे बाद आते हैं और अमन भाई कहता है कि तुम्हारी कार बन गई है। तो दोस्तों, कार देखने से पहले जो भी यशु भाई को दिल से चाहता है वो वीडियो को लाइक करे और कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट करे। और यह रही कार की न्यू लुक।